हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय बबली किचन। आज हम सर्दियों की एक ख़ास रेसिपी आपको बताने जा रहे हैं, गुड़ और सौंठ। इसको खाने से आपका सर्दी, जुकाम, खांसी सब ठीक हो जाता है। ये रेसिपी हमारी मदर बनाती थी। आजकल तो लोग इतना घरेलू नुस्खे नहीं बनाते, तो ये सर्दियों में बच्चों को खाने के लिए देते थे। बहुत ही स्वाद लगती थी। चलिए देखते हैं इसको हम कैसे बनाते हैं। इसको बनाने के लिए हमने 250 ग्राम गुड़ लिया है, 50 ग्राम बादाम, 1 चम्मच अजवाइन, 2 बड़े चम्मच देसी घी और 3 चम्मच सौंठ लिया है। ये जिंजर पाउडर है। सबसे पहले हम गुड़ को थोड़ा मैश करेंगे, कूट लेंगे इसको ज़रा। ये देखिए हमने गुड़ को कूट लिया, मैश कर लिया है गुड़ को, और ये इस तरह से छोटे छोटे पीसेस में सॉफ्ट हो गया है। बादाम को भी हमने, आप चाहें तो ऐसे कर सकते हैं, नहीं तो साबुत भी डाल सकते हैं। हमने बीच में से काट के 2 पीसेस कर लिए हैं। अब हम एक कढ़ाई लेंगे और उसमें 2 चम्मच घी डालेंगे और उसको थोड़ा गर्म होने देंगे। और इसको हमने भर के 2 चम्मच लिए हैं। सबसे पहले हमने इसमें बादाम जो है उसको हल्का सा फ्राई कर लेना है, और सेक जो है हमने इसको स्लो ही रखना है, इसका फ्लेम थोड़ा सा ही इसको फ्राई करना है। और अब हम इसको निकाल लेंगे। और ये घी के अंदर जो है वो बादाम के ही थोड़े थोड़े पीसेस हैं, कोई नहीं। अब फटाफट इसमें हमने अजवाइन डाल देनी है, इसको हमने ज़्यादा नहीं भूनना, और साथ में हमने सौंठ डाल देनी है। और बस इसको मिक्स करना है घी में, और उसके बाद गुड़ डाल देना है, और गुड़ को हमने मैश करना है। सेक जो फ्लेम है उसको आप स्लो ही रखें, ताकि गुड़ जो है वो जले ना। और जो भी आप स्पून या जो लेंगे उसके साथ चम्मच से इसको दबाते जाएं, ताकि वो मैश हो जाए जल्दी। इसको हमने पकाना नहीं है, सिर्फ हमने गुड़ को पिघलाना ही है अच्छी तरह। ये देखिए हमारा गुड़ जो है मैश हो गया है, एक आधा पीस बीच में रह गए हैं। अब इसको हम अच्छी तरह से, ये देखिए, मैश कर लेंगे और पूरी तरह पिघला लेना है इसको। और ये गरम गरम खाने में बड़ा मज़ा आता है। इसको आप अगर गरम खाएं तो ये, अब इसमें हम बादाम जो है उसको भी डाल देंगे। अब जितने ज़्यादा मर्जी बादाम डालना चाहें डाल सकते हैं। 50 ग्राम हमने डाले, अब 100 ग्राम चाहे 100 ग्राम भी डाल सकते हैं। अच्छा, ये ऑप्शनल है, बिना उसके भी आप खा सकते हैं। मूंगफली भी डाल सकते हैं इसमें। ये देखिए, ये हम बस गैस बंद कर देंगे। जैसे ही हमारा गुड़ पिघल जाए अच्छी तरह से और बादाम मैश हो जाए, ये देखिए हमारा गुड़ और सौंठ जो है बनके तैयार होगी। इसमें सौंठ और अजवाइन का ही स्वाद आता है, और ये सर्दियों में बहुत फ़ायदेमंद होती है। थोड़ी सी आप खा लें रोटी के साथ, बाद में 1 चम्मच खा लें, या जब दिल करे तब भी खा सकते हैं। और गरम गरम खाएं तो इसका मज़ा ही बहुत आता है। ये देखिए, और दूध के साथ अगर इसको खाएंगे, फीका दूध, हाँ, ये खांसी, सर्दी, जुकाम के लिए बहुत लाभदायक है। ये बहुत फ़ायदा करती है। कई लोग तो लेडीज़ को भी, लड़कियों को भी जब मंथली होता है, पीरियड्स होते हैं, तो भी उनको खाने के देते हैं। पेट में जो है आराम आता है, गर्मी मिलती है, और बहुत फ़ायदेमंद होता है। बच्चा को भी दे सकते हैं। जो लोग न्यू बॉर्न मदर्स हैं वो भी इसको दूध के साथ खाएं, बहुत फ़ायदा होता है। सर्दियों में बहुत अच्छा खाना है इसको। कैल्शियम वैसे ही इसमें बहुत होता है, आयरन बहुत होता है गुड़ में। गर्मा गर्म खाना है। अगर आप वैसे खाना चाहते हैं तो ये वैसे भी आपको स्वाद लगेगा। जब आप इसको किसी बर्तन में निकाल के रख लें, जब खाना हो तो इसको तवे पे रख लें, या माइक्रो में किसी में गर्म करके इसको खा लें। बहुत टेस्टी लगेगा आपको खाने में। और ऐसे भी अगर आप तोड़ के खा लें थोड़ा सा, ऐसे भी आप खा सकते हैं इसको, लेकिन गरम खाना ज़्यादा अच्छा लगता है। ये सर्दी, जुकाम, खांसी का एक घरेलू नुस्खा भी है। इसको आप दूध के साथ, गर्मा गर्म दूध लें और उसके साथ इसको खाएं तो आपको बहुत आराम मिलेगा। अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ अपने व्यूज़ मेरे साथ शेयर ज़रूर करें, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए रेड बटन क्लिक करना ना भूलें।
राइट हैंड पे बेल आइकॉन ज़रूर दबाएं और अपने कमेंट्स मेरे साथ शेयर ज़रूर करें। थैंक यू एंड हैव ए नाइस डे। नेक्स्ट रेसिपी में फिर मिलते हैं।